Hello, little readers. Hi, parents. Our today's session is about CVC words. पिछले सेशन में हम बात कर चुके हैं साइट वर्ड्स के बारे में, रीडिंग फ्रीक्वेंसी कैसी रहेगी उसके बारे में। मैं CVC वर्ड्स के बारे में बता चुकी हूँ। एक बार फिर हम बात करते हैं कि ये CVC वर्ड्स होते क्या हैं। A CVC word is made up of a consonant stands C, V stands for vowel and consonant sound. Here are some examples of CVC words. मैं यहाँ पे आपको CVC words that means some vowel sound words के बारे में बात करूँगी. Here short A that means there are two type of sounds, vowel sounds, short A sound words and long A sound words like cat, cat. For an example, maid, M-A-D, maid, mad, maid, mad. So M-A-D-E or M-A-D. So there is a difference in the sound. Maid, mad. Now let's start. C-A-T, cat, short A sound. Bat, jam, ham, mad, van, pen, cab, tag, map. Same way, short E vowel sound, short I vowel sound, short O vowel sound, short U vowel sound. इसके बाद मैं आपसे डिटेल में लॉन्ग वॉवल साउंड्स के बारे में भी बात करूँगी एंड वर्ड फैमिलीज़ के बारे में भी बात करूँगी. सो हम जल्दी से इस लिस्ट को देख लेते हैं, देन वी विल मूव फर्दर. BED बैड, रेड, फेड, सेम वे I वॉवल साउंड, किड, डिड, पिग, विग, जिप, जेड, Z consonant, I, E, P, ip, I, P, E, P, Z, E, zip, zip. So continuing same sound, RIP, rip, FIN, fin, TIN, tin, WIN, win, short O, top, T का sound T, O, P, T, O, top, top, H, O, P, hop, hop, D, O, G, dog, L, O, G, log. इसी तरह शॉर्ट U, B, U, G, U का साउंड है अ, तो B, A, G, बग, T, A, G, टग, F, U, N, F, A, N, fun, S, U, N, S, A, N, sun, H, U, T, H, A, T, hut, C, U, T, K, A, T, cut, B, U, S, B, A, S, bus, H, U, M, H, A, M, hum. अब मैं आपको बताऊंगी शॉर्ट ए वॉवल वर्ड्स और कंपेयर करेंगे हम इसे लॉन्ग ए वॉवल वर्ड से. शॉर्ट ए वॉवल साउंड के अंदर हम कुछ फैमिलीज़ बात करेंगे, वर्ड फैमिलीज़ जो कि ए वॉवल वर्ड की होंगी. ए बी एब, ए डी एड, ए जी एग, ए एम एम, ए एन एन, ए पी ऐप, ए टी एट. अब इसी के अंदर आगे की तरफ यानी पहले अगर मैं एक कॉन्सोनेंट जोड़ दूं तब बनेगा C A B कैब, क ए ब कैब, ड एब, ग एब, गैब, लैब. इसी तरह से ए एन एन से पहले मैंने ब लगाया तो ब एन, बैन. इसी तरह एट के पहले ब लगाया, ब एट, बैट, कैट, फैन, मैन, फैट, वैन, सेट, लैड, लैप. ये सारे हमारे फैमिलीज़ हुए ए वॉवल साउंड्स के.
नाउ अब मैं आपको कुछ स्पेलिंग्स दे रही हूँ जो है लॉन्ग ए साउंड, ए आई. इफ देयर इज रिटन ए आई, द साउंड विल बी ए, PRAY, प्रे, ए बीच में ब्लैंक यानी कि ये कॉन्सोनेंट एंड ई, सो साउंड विल बी अगेन ए. जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था, MADE, मेड एंड मेड. AI के एग्जाम्पल्स दे रखे हैं मैंने, फैमिली लेटर्स, ट्रेन, पेंट, स्टेन, मेन, रेन, ग्रेन, पेन. You can call them rhyming words too. Pray, hey, tray, way, stay, say and clay. Again AE, NADE, flame, game, shade, great, late, 10. Thank you.